सबसे पहले राधे राधे आप सभी भाइयों को और प्यारे बहनों को। आज मैंने अपने गौशाला के लिए एक नई गाय खरीदी। हर दिन की तरह मैं गौशाला पहुंचता हूं और वृंदा शिकायत भरी निगाह से मुझे देख रही थी। मम्मी ने ढेर सारा गोबर इकट्ठा करके रख दी थी, जिसे मैं पहले बारी बारी से ले आके बाहर फेंक देता हूं। गौशाला साफ होने के बाद मैं वृंदा को लेके आता हूं और निपटाता हूं मिल्किंग का काम। मिल्किंग का काम कंप्लीट होने के बाद सभी गौ माताओं को खाना खाने देता हूं और फिर खड़ा बिचारी डाल देता हूं और मैं निकल जाता हूं खटाल की ओर, जहां पे मुझे एक नई गाय लेनी है और ये गाय मैं पसंद करता हूं और ले आता हूं। इसका प्राइस क्या होना चाहिए आप लोग के हिसाब से? ऑप्शन है 55, 60, 65, 70। प्लीज कमेंट करके बताइएगा मुझे जरूर। कल का वीडियो का शॉर्ट आउट जाता है मुकेश नेक जी को, निगम पांडे जी को और इनोसेंट यादव जी को। राधे राधे।